दोस्तों, मैं हूं हासिम राजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। साथ तो आप देख पा रहे हैं रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 है दोस्तों। और इसमें प्रॉब्लम किस तरह का है वो हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें दिक्कत है इस तरह का, इसका इंजन में नॉइज है दोस्तों, साउंड कर रहा है इंजन। और किसी मैकेनिक ने इसको 12,000 का खर्चा बता दिया। तो ये कस्टमर हमारा परमानेंट कस्टमर है, प्रॉपर काम कराता है मेरे पास। और ये लेके आया है मेरे पास और हम देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है और कहाँ तक इसमें प्रॉब्लम है। तो गाड़ी को हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पर इस तरह से चाबी को ऑन करेंगे यहाँ पर और गाड़ी सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। तो गाड़ी सुन पा रहे हैं हमारा स्टार्ट है। और यहाँ पर साउंड आपको सुना रहे हैं। सुनने में आ रहा होगा दोस्तों आपको टिक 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 का साउंड है। तो दोस्तों, इसमें दिक्कत कहाँ पर है वो हम आपको बताएंगे और स्टेप बाय स्टेप आपको हम बताएंगे दोस्तों किस तरह से चेक करना है और किस तरह से इसको हम सॉर्ट आउट करेंगे। तो साउंड आप प्रॉपर तरह से समझ लें। गाड़ी को कर देते हैं और तो दोस्तों, साउंड आप सुन चुके होंगे इसका आवाज़ किस तरह से है और किस तरह का दिक्कत है दोस्तों, वो हम आपको इसमें बताएंगे वीडियो में। तो दोस्तों, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों, सबसे पहला हम इसका ये टंकी को खोलेंगे दोस्तों। और ये दोनों ढक्कन है ट्रैफिक वाला, ये दोनों ट्रैफिक कवर को खोलेंगे और इसको हम चेक करेंगे दोस्तों। और इसका ये जो है RH कवर, इसको भी हम ओपन करेंगे दोस्तों। फुल डिटेल वीडियो और फुल डिटेल में बताएंगे आपको इस तरह का जब प्रॉब्लम आ जाता है गाड़ी के अंदर रॉयल एनफील्ड में तो कैसे चेक करना है दोस्तों। क्योंकि ये हाइड्रोलिक सिस्टम रहता है तो इसको कंफर्म होना है कि हाइड्रोलिक्स में इशू है या हमारा टाइमिंग में इशू है। और दोस्तों, इसका साउंड हमको जहाँ तक लग रहा है इसका डीकम्प्रेसर का इशू है, डीकम्प्रेसर में साउंड है। तो दोस्तों, फटाफट इसको ओपन करेंगे। सबसे पहले हम टंकी को ओपन कर लेते हैं और दोनों ट्रैफिक कवर को भी ओपन करेंगे। तो टंकी ओपन करने के लिए दोस्तों हमको सीट को भी ओपन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर बता दें 12 नंबर बोल्ट है, इसको हम खोल चुके हैं। यहाँ ये बोल्ट को पूरा तरह से ओपन करके बाहर निकालना पड़ता है इस तरह। और ये दोनों बोल्ट है दोस्तों, यहाँ पर दिख पा रहा होगा और एक वो साइड भी है, दोनों लूज कर चुके हैं। और इस तरह से हम सीट को इस तरह से ऊपर ले लेंगे। यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा इस तरह से दोस्तों ऊपर ले लेंगे। और यहाँ दिख पा रहा होगा आपको 10 नंबर का 2 बोल्ट यहाँ पर दिख पा रहा होगा दोस्तों। ये दोनों बोल्ट को ओपन करेंगे और टंकी को बाहर लेंगे। तो 10 नंबर बोल्ट है, दोनों ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये नट का, दोनों नट को हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों। और इधर का पाइप भी हम निकाल चुके हैं। और इस तरह से इसको टंकी को इस तरह से पीछे घोर लेंगे और हम आराम के साथ इसको बाहर ले लेंगे। यहाँ पर आपको दिखा दें इस तरह से इसमें तेल भरा हुआ है दोस्तों, इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत है। और टंकी फुल इस तरह से इसको हम तो ट्रैफिक कवर को ओपन करेंगे दोस्तों। ये 4 बोल्ट होता है, लिंकी बोल्ट, 5 नंबर लिंकी लगेगा इसमें। थोड़ा सा धूल मट्टी ये सब साफ़ कर देंगे प्रॉपर तरह से। और इस तरह से 5 नंबर लिंकी की मदद से हम ये सारा चारों बोल्ट को ओपन कर लेंगे इस तरह। तो यहाँ पर चारों बोल्ट को हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों। इस तरह का बोल्ट होता है, देख पा रहे होंगे। और चारों बोल्ट ओपन हो चुका है हमारा। और ये ट्रैफिक कवर को हम बाहर की ओर लेंगे इस तरह से। यहाँ पर आपको दिखा दें इसमें रबड़ का ओरिंग लगा रहता है, थोड़ा संभाल के निकालना है। तो इस तरह से दोस्तों दोनों को हम यहाँ पर दिखा दें आपको, दोनों कवर को हम आराम के साथ इस तरह से ऊपर लेके और बाहर की ओर ले लेंगे इस तरह से। यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा तो ओरिंग को बचाना है दोस्तों। ये देख पा रहे हैं एक हमारा निकल चुका, इस तरह से हम बाहर की ओर ले लेंगे। देख पा रहे हैं निकल चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपको दिखा दे, चेक करेंगे हमारा हाइड्रोलिक सही है नहीं है। तो दोस्तों, जब ढक्कन को निकालते हैं तो यहाँ पर डोड होता है दोस्तों, देख पा रहे होंगे 4 डोड होता है, एक इधर एक इधर एक इधर और एक इधर। जो डोड हम यहाँ पर एक निकाल के रखे हैं, इस तरह का डोड होता है। अब निकालने के टाइम में थोड़ा ध्यान रखना पड़ता है।
तो दोस्तों आपको बताते हैं, इसको हम चेक करेंगे इसका हमारा हाइड्रोलिक सही है या ख़राब है। तो हाइड्रोलिक से इशू नहीं दोस्तों, फिर भी आपको हम बता रहे हैं क्योंकि इसका जो भी है आरएच कवर साइड से दिक्कत है। तो यहाँ हम चेक करेंगे, रॉकर है हमारा, देख पा रहे होंगे इस तरह स्क्रू ड्राइवर की मदद से। तो आप देख पा रहे होंगे एक जरा सा ये ऊपर नीचे नहीं हो रहा है दोस्तों। यहाँ पर इस जगह पे दिखा दे, इस साइड वाला यहाँ पर तो ज़रा सा भी हमारा पले नहीं है। यहाँ पर आपको दिखा दें इस तरह से दोस्तों हमारा हाइड्रोलिक परफेक्ट तरह से है, हाइड्रोलिक में हमारा कोई इशू नहीं है। तो हम खोलेंगे इसका आरएच कवर को। दोस्तों ये आरएच कवर को हम ओपन करेंगे, ये कीक को ओपन करते हैं और ये आरएच कवर को ओपन करेंगे और ये साइलेंसर को भी ओपन करेंगे। सारा ओपन करते हैं दोस्तों, आगे का आपको बताते हैं। इस तरफ हम आ चुके हैं दोस्तों और ये 17 नंबर पाना से हम इसको पूरा तरह से ओपन करेंगे। यहाँ पर लूज करेंगे और उसके बाद हाथ से हम ओपन कर लेंगे। इस जगह पे है बोल्ट नीचे की ओर, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको इस जगह पे। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं, कर चुके हैं। और इस तरह हम आएँगे पूरा तरह से इस बोल्ट को हम ओपन कर देंगे, 17 नंबर बोल्ट को यहाँ पर। और ये हमारा आयल जो है इसमें गिरेगा दोस्तों इस तरह। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं इंजन आयल हमारा निकल रहा है और पूरा तरह से इसको निकलने देते हैं। और इसका हम कीक खोलेंगे दोस्तों, ये साइलेंसर खोलेंगे और ये ढक्कन को हम ओपन करेंगे, ये आरएच कवर। तो यहाँ पर सारा बोल्ट को हम ओपन कर चुके हैं दोस्तों। और ये आरएच कवर को हम बाहर लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इस वायर को भी हम ठीक से हटा चुके हैं और इसको हम कंप्लीट बाहर को ओढ़ लेंगे इस तरह से, ये पैकिंग से हमारा कट ना सके। एकदम आराम के साथ इसको हम थोड़ा थोड़ा बाहर खींचेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हैं इस तरह से दोस्तों हम बाहर निकाल चुके हैं इसको। ये हमारा आरएच कवर बाहर की ओर आ चुका है, दिख पा रहा होगा। और इसके बाद हम आपको बताएंगे दोस्तों इस जगह। तो दोस्तों निकालने के टाइम ध्यान दें, ये जो हमारा प्लास्टिक का बूस है, ये बूस प्रॉपर तरह से यहाँ रहना चाहिए, लगाने के टाइम ध्यान दें। और ये जो हमारा ओरिंग है दोस्तों, इसमें प्रॉपर ध्यान देना है, नहीं तो हमारा गाड़ी बैठ सकता है। थोड़ा सा गलती मैकेनिक लोग करते हैं तो हमारा आयल चढ़ने नहीं लगता है दोस्तों, इसकी वजह से। तो ये ओरिंग में बराबर ध्यान दें। तो मेन चीज़ है दोस्तों, ये सब हम आपको बता रहे हैं। अब हम करेंगे क्या, इसका ओपन करेंगे मैग्नेट को। ओपन करने के लिए दोस्तों इस तरह से पेच का स्क्रू ड्राइवर लेंगे और यहाँ पर हम अटैच करेंगे इस जगह पे। और इसको हम प्रॉपर तरह से इस तरह से अटैच करने के बाद इसको हम ओपन करेंगे इस तरह से। ये 19 नंबर नट होता है दोस्तों, और इस तरह से इसको हम प्रॉपर तरह से ओपन कर लेंगे और मैग्नेट को भी हम बाहर लेंगे। इस तरह से देख पा रहे होंगे ये नट हमारा ओपन हो चुका है और एक वाशर रहता है दोस्तों, इस तरह से ये हमारा ओपन हो चुका है। तो दोस्तों इसको हम मैग्नेट को भी इस तरह से बाहर ले लेंगे, इस तरह से देख पा रहे होंगे और आपको पूरा लाइव बताएंगे दोस्तों। और यहाँ पर आपको दिखा दें इस जगह पे ये हमारा 5 नंबर एलेंकी बोल्ट रहता है और ये तीनों बोल्ट को ओपन करेंगे यहाँ पर। तो आपको बताएंगे इस जगह पे किस तरह का दिक्कत इसमें आता है, कैसे साउंड करता है गाड़ी। देख पा रहे होंगे 3 बोल्ट है हमारा 5 नंबर एलेंकी बोल्ट। इसको इस तरह से लूज कर लेंगे तीनों बोल्ट को और पूरा लाइव बताएंगे दोस्तों किस तरह का दिक्कत आता है इसमें और किस तरह से साउंड करता है। क्योंकि इसमें हमारा टैफी एडजस्ट नहीं होता है, ये हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम रहता है। इस तरह से हम तीनों बोल्ट को ओपन करेंगे। यहाँ पर देख पा रहे होंगे तीनों को हम लूज कर चुके हैं और एक एक करके ओपन करेंगे दोस्तों। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात ये है कि हमारा ऊपर का जो बोल्ट है दोनों बड़ा बड़ा रहता है और नीचे का हिस्सा में जो बोल्ट है वो थोड़ा सा साइज में छोटा रहता है। तो यहाँ पर आपको बता दें ये 2 बोल्ट हम ओपन कर चुके हैं, देख पा रहे होंगे। और ये हमारा तीसरा है नीचे वाला।
इसको भी हम ओपन कर लेंगे इस तरह से, और पूरा लाइव बताएंगे दोस्तों किस तरह से इसमें प्रॉब्लम आता है, कहाँ से इशू है, और इसका साउंड कैसा था और किस तरह से निकलेगा, वो सारा हम वीडियो में आपको बताएंगे। तो इस तरह से दोस्तों इसको भी ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको बता दें, ये देख पा रहे होंगे ये छोटा बोल्ट है और ये 2 हमारा जो है ऊपर की ओर लगता है दोस्तों। तो ये सब ध्यान देना पड़ता है खुलने का टाइम। ये हमारा हो चुका है और ये हमारा प्लेट है, इसको हम इस तरह से बाहर की ओर ले लेंगे। यहाँ पर आपको दिखा दे, इस तरह से आराम के साथ बाहर ले लीजिए। ये हमारा प्लेट है दोस्तों, और यहाँ निकालने से पहले ध्यान दें, यहाँ 2 वाशर होता है, एक इधर है देख पा रहे होंगे, और एक वाशर हमारा इसके ऊपर है। तो ये सब ध्यान देना पड़ता है दोस्तों। ये सीम वाशर रहता है, लगाने के टाइम प्रॉपर ध्यान से लगाना पड़ता है। ये हमारा हो चुका है, और यहाँ पर आपको दिखा दें ये हमारा डीकम्प्रेसर है। तो दोस्तों हमारा साउंड जो है यही कर रहा है, क्योंकि ये हमारा परफेक्ट तरह से काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, इसमें टेंशन नहीं दोस्तों, ये खुद ब खुद बाहर की ओर आ जा रहा है। तो ये हमारा डीकम्प्रेसर जो है ऑटो डीकम्प्रेसर है दोस्तों, और ये हमारा ऑटोमेटिक काम करता है, और ये हमारा काम नहीं कर पा रहा है। इसकी वजह से ये हमारा इंजन साउंड कर रहा है। और यहाँ पर आपको दिखा दे इस तरह से, यहाँ पर ये देख पा रहे होंगे, ये साइड पर है थोड़ा सा, ये भी हम सेट करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर चेक नट रहता है और अंदर के ओर ये बाहर नट रहता है। इसको कैसे सेट करना है वो भी हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ज़्यादा लूज है, इसके वजह से भी साउंड करता है। पर इसमें जो है दोस्तों हमारा 100% ये डीकम्प्रेसर से दिक्कत है, क्योंकि हमको पहले पता चल चुका था कि डीकम्प्रेसर से साउंड है। क्योंकि जब टोटल हम एक्सीलेटर रेस करते थे तो साउंड थोड़ा सा नॉर्मल हो जाता था, पर लोग गाड़ी जब स्लो रहता है तो आवाज़ बहुत ज़्यादा साउंड करता था, टिक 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 टिक। तो इसको हम ओपन करेंगे दोस्तों, इसको ओपन करेंगे, बाहर की ओर लेंगे। बाहर लेने से पहले यहाँ पर देख ले, यहाँ पर टाइमिंग रहता है दोस्तों। यहाँ पर दिख पा रहा होगा 2 यहाँ पर है, प्रॉपर तरह से आपको दिखा दें। यहाँ पर दिख पा रहा होगा 1 डॉट है हमारा करिंग के ऊपर, और 2 डॉट है इधर पिनियन के ऊपर, और यहाँ आमने सामने 1 डॉट है। तो इस तरह से दोस्तों सेट करने के टाइम ध्यान देना पड़ता है, प्रॉपर सही तरीक़ा से सेट होना चाहिए। तो दोस्तों इसको हम बाहर लेंगे, और बाहर लेने से पहले प्रॉपर तरह से इसको जो है हम थोड़ा सा सेंटर में कर लेंगे। यहाँ पर इस तरह से मैग्नेट को लगा के थोड़ा सा और ऊपर की ओर लेंगे इस तरह से, और आपको बताते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप दिख पा रहा होगा 2 डॉट आपको, यहाँ पर एक इधर है एक इधर है, और नीचे इसमें 2 डॉट है और इसमें सिंगल डॉट है। तो इसमें हमारा जो है दोस्तों डीकम्प्रेसर का लफड़ा है, ये दिख पा रहा होगा हमारा परफेक्ट तरह से काम नहीं कर पा रहा है। तो इसको हम बाहर लेंगे पिनियन को बाहर लेने के लिए दोस्तों इस तरह से हम आराम से यहाँ पर पहले देख ले, और प्रॉपर तरह से हमारा फिर सेट करने के टाइम कोई तरह का दिक्कत नहीं होना चाहिए। इस जगह पे दिखा दें आपको, तो इस तरह से हम पिनियन को बाहर ले लेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिखा दे, ये है हमारा डीकम्प्रेसर। तो ये हमारा प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा है दोस्तों, इसकी वजह से साउंड कर रहा है, ये परफेक्ट तरह से काम नहीं कर रहा है। तो इसको किस तरह से हम करेंगे वो हम आपको बताएंगे। इसको हम ओपन करेंगे और पूरा लाइव बताएंगे दोस्तों किस तरह से इसको सेट करना है। तो आपको बताते हैं किस तरह से इसको एलेंकी की मदद से इसको हम ओपन करेंगे। तो ये है हमारा ऑटो डीकम्प्रेसर दोस्तों, ये प्रॉपर तरह से काम नहीं कर पा रहा है, देख पा रहे होंगे ये प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा है। इसकी वजह से हमारा जो है इंजन में साउंड है। तो यहाँ पर दिखा दे इस तरह से एलेंकी की मदद से इसको हम ओपन करेंगे, पूरा लाइव बताएंगे दोस्तों। इस तरह की जब दिक्कत आता है तो क्लियर होना पड़ता है। यहाँ पर देख पा रहे हैं ये हमारा डीकम्प्रेसर खुल चुका है, दिख पा रहा होगा आपको, और ये हमारा लीवर है और ये स्क्रू है। और यहाँ आपको बता दें ये स्प्रिंग दिख पा रहा होगा, तो ये स्प्रिंग में ही लोचा है दोस्तों, ये प्रॉपर तरह से काम नहीं कर पा रहा है। तो आपको बता दें, और ये जो है हमारा पिन है यहाँ पर, ये दिख पा रहा होगा। तो ये हमारा डीकम्प्रेसर है, काम करता है दोस्तों, ऊपर नीचे इस तरह होता है। तो दोस्तों ये कैसा है, जब हमारा गाड़ी स्टार्ट हो जाता है दोस्तों सालों में, ये हमारा काम करता है इस तरह से, और जैसे रनिंग हो जाता है तो थोड़ा सा इस तरह से हो जाता है। तो प्रॉपर तरह से फिटिंग के दौरान आपको दिखाएंगे किस तरह से इसको फिट करेंगे उस टाइम। तो आपको बताते हैं ये स्प्रिंग में किस तरह का दिक्कत है,
और ये स्प्रिंग हमारा प्रॉपर तरह से काम नहीं कर पा रहा है। ये डीकम्प्रेसर को हम फिट करेंगे। किस तरह से फिटिंग करेंगे दोस्तों, ये पिन है हमारा, देख पा रहे हैं थोड़ा थोड़ा ये डैमेज हो चुका है क्योंकि हमारा प्रॉपर तरह से काम नहीं कर रहा था। तो आपको बता दें, इस तरह से ये पिन है हमारा, इस तरह से इसे अंदर इंटर करेंगे यहाँ पर। तो दोस्तों इस तरह से ये ऊपर नीचे काम करता है। इस तरह से हमारा रहेगा, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको। और उसके बाद इसमें देख पा रहे होंगे स्प्रिंग को हम इसमें अटैच कर चुके हैं। तो सारा खेला स्प्रिंग के ऊपर ही रहता है दोस्तों। तो इस तरह से इसको हम फिटिंग करेंगे यहाँ पर आराम के साथ। यहाँ पर फिटिंग करेंगे, इस तरफ बैठाएंगे यहाँ पर, और यहाँ इत्मीनान के साथ यहाँ टाइट करेंगे यहाँ पर इस तरह से। यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा, इस तरह से हम इसको लगा लेंगे दोस्तों यहाँ पर बैठा के, और आपको बताएंगे किस तरह से ये काम करता है। तो इस तरह से दोस्तों थोड़ा सा टफ रहता है क्योंकि स्प्रिंग अंदर जो है बैठाना पड़ता है सही से, नहीं तो फिर काम प्रॉपर करेगा नहीं। तो इस तरह से देख पा रहे होंगे, इसको हम प्रॉपर तरह से टाइट करेंगे यहाँ पर। तो ये देख पा रहे होंगे इस तरह से हमारा काम करता है दोस्तों। यहाँ पर इसको फुल टाइट मारेंगे यहाँ पर, इस जगह पे। ये हमारा फुल टाइट हो चुका है। तो यहाँ पर आपको बता दें, इस तरह से ये वर्क करता है। यहाँ पर आपको दिख पा रहा हो। तो दोस्तों ये काम कैसा करता है, जब हमारा गाड़ी बंद रहता है दोस्तों, स्लो पोजीशन में रहता है, इस तरह से ये रहता है, और गाड़ी इस तरह से रनिंग करता है, और ये हमारा इस तरह से फैलता है। इस तरह से फैलता है दोस्तों। तो ये हमारा क्या है, न्यूट्रल पोजीशन में हो जाता है, एकदम बराबर हो जाता है। और जब गाड़ी स्लो हो जाता है तो इस तरह से ये इस तरह से हो जाता है। ये हमारा मतलब कुछ mm इसको बोल सकते हैं, थोड़ा सा हाइट बढ़ जाता है, और ये हमारा डीकम्प्रेसर मतलब कंप्रेसर भी करने में मदद करता है। तो यही इसका काम है दोस्तों, और ये हमारा यही साउंड कर रहा था। तो दोस्तों इस तरह से बोल्ट जो है पूरा तरह से टाइट करेंगे इसको प्रॉपर। ये हमारा फुल टाइट हो चुका है, और इस तरह से ये काम करता है दोस्तों। देख पा रहे होंगे यहाँ पर, इस तरह से जब हमारा गाड़ी स्लो रहता है दोस्तों, तो हमारा ये क्या है, डीकम्प्रेसर ऑन रहता है, और जैसे गाड़ी रनिंग में आता है तो ये हमारा इस तरह से डीकम्प्रेसर ये बाहर की ओर आता है, और डीकम्प्रेसर हमारा ऑफ हो जाता है। तो दोस्तों ये स्लो में ही काम करता है क्योंकि हमारा कंप्रेसर थोड़ा सा वीक करने का काम करता है। तो दोस्तों ये देख पा रहे होंगे प्रॉपर तरह से हमारा ये काम कर रहा है, यहाँ पर दिख पा रहा होगा। तो दोस्तों इसको हम लगाएंगे अब इसके अंदर। तो कैसे लगाना है वो सबसे इम्पोर्टेंट है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे सिंगल डोर है, दिख पा रहा होगा आपको इस जगह पे, ये सिंगल डोर है, और यहाँ पर डबल डोर है। तो इस तरह से हम यहाँ पर इसको लगाएंगे यहाँ पर। तो ये डोर है दोस्तों, आमने सामने करेंगे। ये देख पा रहे होंगे खांचा के बीच में है, और यहाँ पर एक डोर है। तो इसको इस तरह से हम अटैच करेंगे, और ये हमारा सिंगल डोर है यहाँ, और इसमें हमारा डबल डोर है। तो इस तरह से हम फिटिंग करेंगे इसको यहाँ पर। तो प्रॉपर तरह से दोस्तों थोड़ा सा भी आउट होगा तो हमारा गाड़ी जो है स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करेगा। तो इसको हम अटैच कर चुके हैं, और पेचकस की मदद से ये हाइड्रोलिक जो है दोस्तों, इसको यहाँ से इस तरह से उठाना पड़ेगा, यहाँ इस तरह से। तो यहाँ पर ऊपर दिखा दें इस जगह पे, इसको उठाने से पहले यहाँ सेंटर में ले लेंगे इस जगह पे, और उसके बाद इसको उठाएंगे। और यहाँ पर देख पा रहे होंगे प्रॉपर तरह से हम इसको इस तरह से बैठाएंगे दोस्तों। यहाँ उंगली से उठाना है इस तरह से, और इसको प्रॉपर से इस तरह से दबा देना है। साउंड आया, देख पा रहे होंगे बैठ चुका है। और बैठने के बाद यहाँ आपको टाइमिंग देखना है दोस्तों, क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट है टाइमिंग। टाइमिंग में गड़बड़ रहेगा तो हमारा गाड़ी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करेगा और साउंड भी करेगा। तो यहाँ पर दिखा दे, ये हमारा सिंगल डॉट है दोस्तों, दोनों सामने सामने है। और यहाँ पर देख पा रहे हैं एक पिनियन में डबल है डॉट है, और इसमें सिंगल है। तो ये हमारा बीच में है। तो ये परफेक्ट तरह से हो चुका है दोस्तों। और ये हमारा डीकम्प्रेसर भी प्रॉपर तरह से वर्क कर रहा है, देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों ये हमारा हो चुका है, और इसको हम चेक करेंगे। तो टाइट फिट नहीं होता है दोस्तों, इसी को सेट करना पड़ता है। तो पहले हम इसी गरारी को सेट करेंगे, पहले वाला पिनियन। तो यहाँ पर हम चेक करेंगे इस तरह से। तो ये हमारा बहुत ज़्यादा टाइट है दोस्तों, देख पा रहे होंगे टाइट है। तो हम 13 नंबर पाना लेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर नीचे करेंगे दोस्तों, और थोड़ा सा सही पोजीशन में करेंगे कि हमारा साउंड ना हो। तो 13 नंबर पाना हम लेंगे। तो 13 नंबर पाना के बाद से इसे
इस तरह से लूज करेंगे। और अंदर हमारा चेक नट है अंदर के ओर में, उसको हम ऊपर नीचे करेंगे इस तरह। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, ये जो हम आगे पीछे करेंगे दोस्तों, ये पिनियन जो है हमारा अंदर बाहर होता है, क्योंकि अंदर से इसका बनावट उस तरह से है। तो यहाँ पर आप गौर कीजिएगा, देख पा रहे होंगे, इस तरह से यहाँ करते हैं तो बाहर की ओर आता है, और ऐसे इस तरह से करते हैं तो हमारा पिनियन दूसरे में अटैच हो जाता है। तो इसको थोड़ा सा हम इस तरह से इसको सेटिंग करेंगे इस तरह से, और हल्का एकदम थोड़ा अंदर बाहर होना चाहिए, ज़्यादा से पले नहीं होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि पले रहेगा तो फिर यहाँ पर आपको दिखा दे, इस तरह से दिख पा रहा होगा यहाँ पर दोस्तों, ये निकलने का चांस रहता है, इसीलिए इस तरह से दिखा रहे हैं आपको। ये दिख पा रहा होगा, ज़्यादा हमारा लूज भी नहीं है, टाइट भी नहीं, तो इतने में हम इसको टाइट कर देंगे दोस्त। हमारा चेक नट है अंदर की ओर, ध्यान रखना है, ये अंदर का वो नट जो है वो घूम ना पावे, घूमेगा तो फिर टाइट हो जाएगा दोस्तों। इस तरह से हम बाहर वाला टाइट करेंगे इस तरह से, अंदर का टाइट नहीं होना चाहिए, टाइट होगा तो फिर दिक्कत आ जाएगी। तो यहाँ पर चेक करना है इस तरह से, देख पा रहे होंगे ये हमारा प्रॉपर तरह से वर्क कर रहा है। तो इसको हम प्रॉपर टाइट कर देंगे इस तरह से। तो देख पा रहा होगा आपको यहाँ पर ये प्रॉपर हमारा टाइट हो चुका है। इसको चेक करेंगे यहाँ से इस तरह से, दिख पा रहा होगा आपको यहाँ पर ये हमारा सेट हो चुका है। फिर एक बार चेक करेंगे दोस्तों इसको धीरे धीरे, देख पा रहे होंगे ये प्रॉपर तरह से हो चुका है। अब हम सेट करेंगे इसको, क्योंकि ये भी ज़्यादा लूज है दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस जगह पे, तो यही हमारा साउंड करता है। तो इसको भी हम उसी तरह से टाइट करेंगे। पहले बाहर का नट जो है इसको हम लूज करेंगे। तो दोस्तों ये साइड का हमारा हो चुका है, और इधर का भी हम करेंगे इसको दोस्तों, क्योंकि ये ज़्यादा लूज है, देख पा रहे होंगे, और ये भी हमारा साउंड कर रहा है। तो इस तरह से इसको लूज कर लेंगे। और ये हमारा अंदर का चेक नट है, इसको हम इस तरह से टाइट लूज करेंगे दोस्तों, और यहाँ पर चेक करते रहेंगे। तो देख पा रहे होंगे इतना में हमारा परफेक्ट तरह से है दोस्तों। ये ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा लूज भी नहीं होना चाहिए। ज़्यादा टाइट रहेगा तो साउंड करेगा, पल्सर का इंजन जैसे आवाज़ करता है दोस्तों उस तरह से आवाज़ करेगा, और ज़्यादा लूज रहेगा तो किट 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 आवाज़ करेगा। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे इसको भी हम सेट कर चुके हैं, और ये परफेक्ट तरह से हो चुका है। अब इसको हम टाइट करेंगे दोस्तों। तो ध्यान रखें, इसको टाइट करने के टाइम अंदर का जो नट है चेक नट, वो घूमना नहीं चाहिए, ज़रा सा भी घूमेगा तो फिर हमारा टाइट होने का चांस हो जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे अभी भी हमारा ये प्रॉपर तरह से टाइट नहीं है। इधर का देख पा रहे होंगे ये ज़रा सा हिल नहीं रहा है दोस्तों, यहाँ पर दिख पा रहा होगा आपको, ये खाली अंदर बाहर थोड़ा सा पहले होना चाहिए इस तरह से, देख पा रहे होंगे। और ये हमारा अभी भी देख पा रहे होंगे हिल रहा है। तो ये हमारा सेट नहीं हुआ है, इसको हम प्रॉपर तरह से सेट करेंगे। इतना टाइट किए थोड़ा सा दोस्तों, और फिर हम इसको वापस चेक करेंगे। यहाँ पर इस तरह से पहले नहीं होना चाहिए। देख पा रहे होंगे यहाँ पर थोड़ा सा और टाइट मारेंगे। देख पा रहे होंगे ये हमारा परफेक्ट तरह से हो चुका है, और इतने में हम इसको टाइट कर देंगे नट को। नट टाइट करने के बाद दोस्तों ध्यान रखें अंदर का नट ना घूमे। तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे अभी भी हमारा लूज है, ये प्रॉपर तरह से टाइट नहीं हो पाया है। तो दोस्तों जब तक ये सेट नहीं होगा प्रॉपर तरह से तो ये बराबर काम नहीं करेगा। तो ये कैसा करता है दोस्तों, जब हम टाइट करते हैं ये पिनियन जो है एक आमने सामने अटैच होता है यहाँ पर इस तरह से, देख पा रहे होंगे इस तरह से। तो इसी को मिलाना पड़ता है दोस्तों, ज़्यादा टाइट भी रहेगा, देखिए ज़्यादा टाइट हो गया, ये हमारा हिल नहीं रहा है ज़रा सा भी। थोड़ा सा इसको लूज करेंगे यहाँ पर इस जगह पे, और लूज करेंगे और फिर चेक करेंगे दोस्तों। सेटिंग सही नहीं रहेगा तो फिर दिक्कत आता है, कोई तरह का फ़ायदा नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि साउंड करते रहेगा। तो इस तरह से चेक करना है जितना में रहेगा। तो देख पा रहे होंगे इतने में हमारा है, थोड़ा सा ज़्यादा टाइट हो गया दोस्तों, इस तरह से लूज करेंगे। हाँ इतना में हमारा परफेक्ट तरह से देख पा रहे होंगे, और इसको हम इतना में टाइट मारेंगे।
तो दोस्तों टाइट करने के टाइम इसको चेक भी करना है, नहीं तो थोड़ा सा भी लूज रहेगा दोस्तों तो हमारा वापस साउंड करने लगे। तो ये देख पा रहे होंगे अंदर बाहर हमारा हो रहा है, और इस तरह से पहले नहीं होना चाहिए। दिख पा रहा होगा आपको। हल्का सा और टाइट करते हैं इसको, तो दिख पा रहा होगा आपको यहाँ पर ये हमारा परफेक्ट तरह से टाइट हो चुका है दोस्तों। ये हो चुका है और ये हमारा टाइमिंग भी परफेक्ट है। 2 डॉट के बीच में सिंगल डॉट है, करेंगे में वो है, और ये हमारा डॉट आमने सामने। यहाँ पर हमारा सारा सेट हो चुका है दोस्तों। इसको चेक कर ले प्रॉपर तरह से। ये ज़रा सा भी इशू रहेगा हिलने का इसमें आगे पीछे तो फिर वापस साउंड करेगा। और ये हमारा डीकम्प्रेसर भी फाइनल हो चुका है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इसका प्लेट को लगाएंगे। प्लेट को लगाने से पहले दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें, ये 2 सीम वाशर होता है, इसको लगाना ना भूलें। परफेक्ट तरह से इसको लगा दें इसमें। यहाँ पर देख पा रहे हैं एक उसमें लगाए, और ये दूसरा वाशर है हमारा, उसको यहाँ पर हम लगा देंगे। देख पा रहे होंगे ये हमारा दोनों वाशर लग चुका है। उसके बाद हम प्लेट को लगाएंगे। प्लेट को हम लगाएंगे तो प्रॉपर साफ़ सुथरा करके रखें, सामान को लगाएं दोस्तों प्रॉपर वॉश करके। और इस तरह से यहाँ पर देख पा रहे होंगे एक डोर यहाँ पर है और एक नीचे को डोर है दोस्तों, वहीं पर जाके ये फंसता है दोनों। तो इस तरह से इसको लगाना है, इस तरह से। तो ये देख पा रहे होंगे हमारा बैठ चुका है परफेक्ट तरह से। और दोस्तों इसमें 3 बोल्ट होता है, 5 नंबर का एलेंकी बोल्ट होता है दोस्तों, 3 बोल्ट। तो आपको बार बार यही बात बता रहा हूँ, इसमें 3 बोल्ट में 1 बोल्ट जो है छोटा रहता है दोस्तों। यहाँ पर दिखा दें आपको, इस तरह से छोटा रहता है। वो छोटा वाला बोल्ट नीचे के ओर लगेगा यहाँ। तो इस सब में ध्यान देना पड़ता है दोस्तों, उल्टा सीधा लगाना नहीं है। चेम्बर की बात है, चेम्बर में इशू हो जाता है। तो इस तरह से दोस्तों तीनों बोल्ट को हम टाइट कर लेंगे 5 नंबर एलेंकी की मदद से। तो इसको तीनों को टाइट करते हैं 5 नंबर एलेंकी की मदद से दोस्तों। इसको तीनों को टाइट कर लेंगे हम इस तरह से। ये तीनों टाइट हो चुका है दोस्तों, और ये हमारा परफेक्ट तरह से लग चुका है। अब इसमें हम लगाएंगे मैग्नेट को। तो इस तरह से इसको हम मैग्नेट को इस तरह से यहाँ पर अटैच करेंगे। इस तरह से दोस्तों मैग्नेट को हम यहाँ पर अटैच करेंगे। मैग्नेट लग चुका है हमारा। और दोस्तों अब इसमें जो है ये वाशर और नट को लगाते हैं, और इसका आरच कवर को लगाते हैं दोस्तों। पहले इसको हम टाइट कर लेते हैं। तो ये हमारा टाइट हो चुका है। तो दोस्तों अब हम लगाएंगे आरच कवर को। तो आरच कवर लगाने से पहले दोस्तों यहाँ पर ध्यान दें, ये ओरिंग के ऊपर ध्यान दें दोस्तों, ये ओरिंग रहना चाहिए। और ये हमारा जो है प्लास्टिक का बूस यहाँ पर दिख पा रहा होगा, ये भी रहना चाहिए दोस्तों। तो ये ढक्कन लगाने से पहले ये दोनों चीज़ में ध्यान दे ले, पहले दे दे दोस्तों, उसके बाद ढक्कन को लगाए। तो दोस्तों इसका आरएच कवर को भी लगाते हैं और इसका ट्रैफिक कवर को भी लगाते हैं, और लगाने के बाद आगे का आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख पा रहा होगा दोस्तों, ये आरएच कवर को हम लगा चुके हैं और ट्रैफिक कवर को भी हम लगा चुके हैं। और दोस्तों इसका साइलेंसर को लगाते हैं, फुटेज को और टंकी को सारा लगाते हैं। तो दोस्तों फाइनली हमारा काम सारा हो चुका है, और इसका हम टंकी को भी लगा चुके हैं दोस्तों। और इसको स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने के बाद आपको साउंड सुनाएंगे दोस्तों, और साउंड सुन के आपको समझना है साउंड पहले और अभी में कितना डिफरेंट है। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले एक ज़रूरी बात बता दें, भाई लोग बोलते हैं इसका डीकम्प्रेसर हटा देने से क्या प्रॉब्लम आ सकता है। तो दोस्तों डीकम्प्रेसर कभी भी हटाना नहीं चाहिए, क्योंकि कंपनी बनाया है बहुत सोच समझ के। वो कुछ mm का उसमें गैपिंग रहता है दोस्तों, पर वो बहुत काम का रहता है। क्योंकि अगर डीकम्प्रेसर हटा दिया जाए तो हमारा किक में लौट पड़ता है दोस्तों, हमारा किक रिचिट भी ख़राब हो सकता है। दूसरा हमारा कार्बोरेटर में भी इशू हो जाता है, और बहुत तरह का इशू होता है दोस्तों। हमारा सेल्फ भी बार बार डैमेज हो जाता है, वायरिंग भी जलने का इशू रहता है, क्योंकि लौट पड़ता है इंजन में। तो दोस्तों डीकम्प्रेसर कभी ना हटाएं, ऐसा गलती ना करें। तो दोस्तों गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और आपको साउंड सुनाते हैं। तो गाड़ी को स्टार्ट कर लेंगे, यहाँ पर चाबी को इस तरह से ऑन करेंगे, देख पा रहे होंगे। और सेल्फ में हम किक से यूज़ करेंगे इसको। सबसे पहला हम किक मारेंगे। तो दोस्तों चाबी को हम ऑन कर चुके हैं, और यहाँ पर हम किक को यूज़ करेंगे इस तरह से। आप देख पा रहे होंगे इस किक में हमारा गाड़ी स्टार्ट सुनने में आ रहा होगा,
दोस्तों आपको कंप्लीट तरह से। कोई तरह का इशू नहीं रहा इसमें, परफेक्ट तरह से हमारा हो चुका है। तो आपको साउंड सुनने में आ रहा होगा दोस्तों, बहुत ज़्यादा खटखट खटखट आवाज़ कर रहा था, और अभी हमारा नॉर्मल हो चुका है। तो चाबी को इस तरह से ऑफ कर देंगे, गाड़ी को बंद कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हमारा प्रॉब्लम सोल्व हो चुका है। तो दोस्तों किसी तरह का साउंड आता है तो उसको समझना पड़ता है दोस्तों। टिक टिक का साउंड बहुत तरह का होता है, तो समझना पड़ता है कि साउंड कहाँ से है। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम अपने चैनल में डालते रहते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और हमारा बेल